दोस्तों आज मैं आपको Ryzen 9 3900X के साथ पीसी बिल्ड करना बताऊंगा और इसके साथ कंफर्टेबल कंपोनेंट्स क्या क्या हैं और किसके साथ इसको हम बिल्ड कर सकते हैं। चलो शुरू करते हैं। किसी भी गेमिंग पीसी के लिए जरूरी होता है जीपीयू, तो उसके लिए मैंने यहाँ पे गीगाबिट का RTX 20708 GB का ग्राफिक कार्ड लिया है। इसकी ग्राफिक परफॉर्मेंस बहुत फास्ट है। मदरबोर्ड के लिए मैंने इस कंपनी गीगाबिट का ही X570 और इस प्रो वाईफाई मॉडल का मदरबोर्ड यूज़ में लिया है। इस मॉडल में एक्स्ट्रा हीट सिंक हैं और मेन चिप को कूल करने के लिए एक्स्ट्रा फैन भी हैं जो कि बोर्ड पे ही फिक्स हैं। रैम के लिए मैंने कोसर की 16 GB की 3000 MHz की DDR4 ली है। आप जब भी पीसी में रैम लगाएं वो हमेशा पेयर में ही लगाएं। मैंने यहाँ पे 16+16 GB की रैम ली है, टोटल 32 GB हो गई है। दोस्तों पीसी में हार्ड डिस्क बहुत इंपॉर्टेंट होती है। मैंने यहाँ बेस्ट परफॉर्मेंस के लिए सैमसंग की NVMe.2 हार्ड डिस्क ली है जो कि बेस्ट परफॉर्मेंस डिस्क है। दोस्तों पावर सप्लाई भी पीसी का एक मेजर पार्ट होता है, तो पावर सप्लाई के लिए मैंने यहाँ पे 750 वाट का कूलर मास्टर की सप्लाई ली है। अगर आप भी बिल्ड करने वाले हैं तो यही सप्लाई यूज़ में लें। अब बात करते हैं सबसे मेन इंपॉर्टेंट कंपोनेंट की, यानी प्रोसेसर की, जो मैंने इसमें Ryzen 9 3900X लिया है। ये दोस्तों ये 12 कोर और 24 थ्रेड्स प्रोसेसर है। इसमें L2 कैशे 6 MB और L3 कैशे 64 MB है। इसका बेस क्लॉक जो 3.5 GHz है और मैक्स बूस्ट क्लॉक आपका 4.7 अप टू है। इस पीसी की लुकिंग को और अट्रैक्टिव बनाने के लिए मैंने इसमें एनटेक का NX 800 चेसिस, जिसे हम कैबिनेट का भी बोलते हैं, इसमें सभी कंपोनेंट को असेंबल करने के लिए काफ़ी स्पेस है। इसमें एक्स्ट्रा लाइटिंग फ़ैन, चेसिस फ़ैन है जो आपके गेमिंग को और भी अट्रैक्टिव बनाती हैं। साथ ही साथ इसमें टॉप वेंटिलेशन भी है जो आपके पीसी को हीट को कंट्रोल करती है। इसका साइड का जो पैनल है वो टफन ग्लास का है, जिससे जीपीयू और प्रोसेसर की लाइट आपको और भी अट्रैक्टिव लगेगी।
देखिए दोस्तों, असेंबल होने के बाद ये पीसी कुछ इस तरह से अट्रैक्टिव लग रहा है। इसमें लाइट्सें बहुत ही चमक रही हैं, ये काफ़ी सुंदर दिख रहा है। अब हम इस पीसी के बायोस में हैं, जहां ये हमको पीसी और पूरी कॉन्फ़िगरेशन बता रहा है, प्रोसेसर, रैम और डिस्क के बारे में। दोस्तों, इस प्रोसेसर के कोर को देखने के लिए हम चलो टास्क मैनेजर में जाते हैं, जहां पे हमको ये 12 कोर और 24 थ्रेड्स दिखा रहा है। यानी प्रोसेसर राइजन जो है वो 24 थ्रेड्स और 12 कोर का है। ये पीसी गेमिंग के साथ साथ आप इसको वीडियो एडिटिंग और ग्राफिक डिज़ाइनर के काम में भी ले सकते हैं। ये बेस्ट पीसी है उनके लिए। दोस्तों, इस वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलें। थैंक यू।